वुडपेकर एक ऐसा पक्षी है जिसे पेड़ पर छेद करने पर बिल्कुल भी दर्द नहीं होता है। ये इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि पेड़ पर छेद करने पर वो पेड़ में से कीड़े खा सके। और अब इस वीडियो में आप देख ही सकते हैं कि वो लगातार पेड़ पर छेद कर रहा है, और ऐसा इसलिए मुमकिन है क्योंकि उसकी जीभ उसके ब्रेन से जुड़ी होती है और वो कितना भी छेद कर सकता है और उसे बिल्कुल भी दर्द नहीं होता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।